दोस्तों नमस्कार, मैं श्यामनाथ यादव। सर्दी जुखाम और खांसी। तो सर्दी जुखाम और खांसी की दवा आप लोगों से बता रहे हैं, कृपया करें और लाभ उठाएं। ये दवा दोस्तों आयुर्वेदिक है। खांसी में थोड़ा छोटी पीपर ले लें, उसको थोड़ा तवे पे भून लें, भूनने के बाद पीस लें सील पे, और पीस कर किसी शीशी में रख लें। और शहद ले लें। सुबह शौच करने के बाद दातून करें। दातून करने के बाद 1 या 1.5 मटर के बराबर चूर्ण हाथ पर लेकर 2-4 बूंद शहद गिराकर उसको फेंट लें, और फेंटने के बाद चाट लें। सुबह में इसी तरीके से शाम में फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों, सर्दी जुखाम हो जाए तो 100 ग्राम पानी में 5 ग्राम फिटकरी पीस कर घोल दें, और इसको किसी शीशी में रख लें। सुबह शौच करने के बाद दातून करें। दातून करने के बाद 5 ml यही दवा पी लें, और फिर शाम के समय भी पी लें। 3 दिन में फ़ायदा मिलेगा। और परहेज जुखाम खांसी दोनों में ठंडी चीज़ और चावल न खाएं, तो शुद्ध खाएं, स्वस्थ रहें। नमस्कार।